मैया की जय। ऐसे नहीं, मैं बोल रहा हूँ फॉरवर्ड टीम, और आप लोग ऐसे कर रहे हो फॉरवर्ड। हलवा नहीं बनाना है, ठीक है, पावर लगाना है। बहुत मजा आ रहा है। तो दोस्तों आप सबका फिर एक बार स्वागत है मेरे नए ब्लॉग के अंदर। तो दोस्तों ये वीडियो पूरा ऋषिकेश के सबसे फेमस पॉइंट पे शिवपुरी पे होने वाला है, जहाँ से होती है राफ्टिंग की शुरुआत। आज हम करने वाले हैं राफ्टिंग, और इस वीडियो में हम सब कुछ जानेंगे कि यहाँ पर प्राइस कितना है, समय कितना लगेगा और कब आना है, और क्या हमें राफ्टिंग करते टाइम ध्यान रखना है। तो दोस्तों इस वीडियो में बहुत मजा आने वाला है, वीडियो पूरा एंड तक देखना। मैं छोटी से छोटी जानकारी देने की कोशिश करूंगा। तो करते हैं वीडियो स्टार्ट। दोस्तों ऋषिकेश हम पहुंच चुके हैं, ये सामने शॉप है, यहाँ से हम अपनी आज राफ्टिंग बुक करने वाले हैं और जानेंगे क्या प्राइस चल रहा है यहाँ पर राफ्टिंग का। भैया क्या रेट है यहाँ पर राफ्टिंग का? सर अगर आप 9 किलोमीटर करते हैं तो उसका 600 चार्ज करते हैं, और अगर आप 16 किलोमीटर करते हैं उसका 1000 रुपीज चार्ज करते हैं। जो शिवपुरी से होती है, शिवपुरी से 16 किलोमीटर का होता है। उसमें आपको सेफ्टी में पर्पज में कैप वगैरह देते हैं हम लोग। अच्छा ठीक है ना, ये बाकी ये गवर्नमेंट के प्राइस लिस्ट होते हैं, ये फॉरएवर रहते हैं हमारे प्राइस की। ओके, ये प्राइस लिस्ट है ना गवर्नमेंट की। 9 किलोमीटर, 16 किलोमीटर, 24 किलोमीटर। तो फिर हमारी राफ्ट गाड़ी के ऊपर हो चुकी है पैक, और इस गाड़ी के अंदर हम जाने वाले हैं और पहुंच के शिवपुरी वहां से करेंगे हम राफ्टिंग की शुरुआत। तो दोस्तों ऋषिकेश पहुंचकर हमने लक्ष्मण झूले के पास अपनी राफ्टिंग बुक करी है, और यहाँ से अब हम निकल पड़े हैं शिवपुरी के लिए, जो लगभग 16 से 17 किलोमीटर दूर है। और इस राफ्टिंग का इन्होंने जो चार्ज लिया है वो पर पर्सन 500 रुपये इन्होंने चार्ज लिया है, और ये चार्जेस घटता बढ़ता रहता है अगर वीकेंड के अंदर हम आते हैं। तो वीकेंड में सैटरडे संडे थोड़ा सा रश ज़्यादा होता है, तो ये चार्ज भी थोड़ा सा ज़्यादा ही करते हैं। तो कोशिश कीजिएगा आप नॉर्मल डे में आके राफ्टिंग करें और इन्जॉय करें। तो दोस्तों शिवपुरी पहुँचकर हमने सेफ्टी जैकेट और हेलमेट पहन लिए हैं, अब हम रेडी हो गए राफ्टिंग करने के लिए। तो दोस्तों इस बात का ध्यान रखना, राफ्टिंग करते समय पानी का प्रेशर काफ़ी ज़्यादा होता है। जो आपके पास इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, खासकर फ़ोन, वो पानी के कांटेक्ट में ख़राब हो सकता है। तो राफ्टिंग चालू होने से पहले गाइड के पास केस होता है वाटरप्रूफ, उसमें आप उसको जमा करा सकते हो। जब राफ्टिंग खत्म होगी तो गाइड आपको हैंडओवर कर देते हैं। तो दोस्तों अब बारी आती गाइड के इंस्ट्रक्शन की, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो लोग फर्स्ट टाइम राफ्टिंग करने जा रहे हैं उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है, तो ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले वेलकम टू व्हाइट वाटर रिवर राफ्टिंग मागंगा में मैं आपका स्वागत करता हूँ। थैंक यू। मैं आपको इस बोट में गाइड करूंगा। मेरा नाम है शिवा। बस बैठना कैसे है यहाँ पे, इसमें कुछ बांधना नहीं है, कुछ पकड़ना नहीं है, इसमें पैर लॉक होंगे। कैसे होंगे? जो राइट साइड में बैठेगा उसका राइट पैर यहाँ आगे स्टेप है, राइट पैर आगे आएगा, ठीक है। लेफ्ट इजीली किक होगा, ओके। सीटिंग आउटसाइड होगा, प्रॉपर बाहर। ये नहीं कि भैया डर लग रहा है अंदर आ गए, अंदर आओगे पैर ग्रिप लूज होगा, बाहर गिर जाओगे, ठीक है। ये है पैडल, इसे चप्पू या चम्मच नहीं बोलना, इसे बोलता है पैडल। 3 पार्ट में डिवाइड होता है, 80 7 ब्लेड। इसे होल्ड करना है, सब लोग करेंगे। थंब डाउन, 4 फिंगर अप, एंड जस्ट नियर द ब्लेड। ऐसे नहीं पकड़ना है, लाइक दिस, ठीक है, जस्ट नियर द ब्लेड। इसे फर्स्ट स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक, जब तक हमारा राफ्टिंग खत्म नहीं होता है। जो 80 पार्ट है ये बहुत स्ट्रॉन्ग पार्ट है, इसे छोड़ना नहीं है, ठीक है। इसे पकड़ के होल्ड रखना है, और जस्ट नियर द ब्लेड। इसे कोई यहाँ से नहीं पकड़ेगा, यहाँ से नहीं पकड़ेगा, जस्ट नियर द ब्लेड, ठीक है। तो मैं बेसिकली रिवर में चलते हुए आपको कुछ कमांड करूंगा जिसे फॉलो करना है, ठीक है। तो जाना करने के लिए मेरा फर्स्ट कमांड मिलेगा, वो मिलेगा पैडल फॉरवर्ड। पैडल फॉरवर्ड में क्या करना है, अपना दोनों एल्बो स्ट्रेट करना है, ठीक है। 90 डिग्री पैडल स्ट्रेट रखना है, बॉडी को लीन करना है, बॉडी के साथ आगे से पीछे, फॉरवर्ड लाइक दिस, ओके। ऐसे नहीं, मैं बोल रहा हूँ फॉरवर्ड टीम, और आप लोग ऐसे ऐसे कर रहे हो फॉरवर्ड। हलवा नहीं बनाना है, ठीक है, पावर लगाना है। जस्ट लीन योर बॉडी फ्रंट टू बैक, लीन योर बॉडी फ्रंट टू बैक। किसी को कोई मेडिकल प्रॉब्लम है, लाइक हार्ट, अस्थमा, इंजरी, कुछ सब मेडिकली फिट है, तो से 3 टाइम लाउडली आवाज आना चाहिए, गंगे मैया की जय, जोर से की जय, की जय, जय। तो दोस्तों अब हम अपनी राफ्ट पे बैठ चुके हैं और निकल पड़े हैं राफ्टिंग करने के लिए। तो दोस्तों राफ्टिंग करते टाइम जो सबसे ज़्यादा डर लगता है वो लगता है रैपिड का। जब वो आते हैं तो हमारे को पेडल काफ़ी तेज़ चलाना होता है, नहीं तो हमारी राफ्ट पलट सकती है रैपिड के अंदर।
टोटल जो रैपिड आते हैं शिवपुरी से ऋषिकेश तक टोटल 7 रैपिड आते हैं। तो सबसे पहले आप रैपिड देख सकते हो, पानी में काफ़ी उछाल है इसके अंदर और इसको हम इंजॉय भी कर रहे हैं। तो दोस्तों स्टार्टिंग के जो रैपिड आते हैं 2 वो इसी तरीके से नॉर्मल होते हैं, लेकिन थर्ड रैपिड काफ़ी खतरनाक है, उसका नाम गोल्फ क्रॉस है। उसके अंदर अक्सर राफ्ट पलट जाती है, तो देखते हैं हमारी राफ्ट पलटी कि नहीं पलटी, किस तरीके से हम उसको पार करते हैं। तो वीडियो को पूरा देखना बिना स्किप किए, बहुत मज़ा आने वाला है। तो दोस्तों इस राफ्टिंग का सबसे खतरनाक रैपिड हमारे सामने है, तो देखते हैं करते हैं इसको कैसे पार, क्या हमारी राफ्ट इसमें पलटती है नहीं पलटती। तो देखते हैं, चलते हैं फिर आगे करते हैं इसका सामना रैपिड का। तो दोस्तों जो हमारे लेफ्ट साइड में आप राफ्ट देख रहे हैं, जो पीछे रैपिड गया था गोल्फ क्रॉस, उसके अंदर ये पलट गई थी। जितने भी राफ्टिंग कर रहे सारे के सारे पानी में गिर गए थे। अब इनके कैप्टन ऊपर आ चुके हैं, एक एक करके वो सबको राफ्ट के ऊपर ले लेंगे। हुआ किसी को कुछ नहीं, सब सेफ है, सब ने हेलमेट और सेफ्टी जैकेट पहने हुए थे, इसलिए वो इस राफ्टिंग को काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं और हम भी कर रहे हैं। तो चलते हैं आगे नेक्स्ट रैपिड की ओर। अब तो दोस्तों 4 रैपिडों को पार करने के बाद हमें दिखा मैगी पॉइंट। यहाँ पर हम थोड़ी देर रुकेंगे, चाय यहाँ पर मैगी हम ट्राई करते हैं और थोड़ा सा रेस्ट करके फिर निकलते हैं आगे की ओर। तो दोस्तों अभी राफ्टिंग के बीच में हमने लिया छोटा सा ब्रेक और यहाँ पर हम कुछ खाने वाले हैं और फिर निकलते हैं आगे की ओर। बाकी राफ्टिंग में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा है। तो दोस्तों मैगी खाने के बाद हम निकल पड़े राफ्टिंग करने के लिए अपने नेक्स्ट रैपिड की ओर। तो दोस्तों इस राफ्टिंग के सफ़र में राफ्ट का आपस में टकराना यहाँ पर ये नॉर्मल है और हमारी राफ्ट दूसरी राफ्ट से यहाँ पर थर्ड टाइम जाके टकराई है। आप देख सकते हो ये काफ़ी ज़्यादा राफ्टिंग के अंदर एक्साइटेड है और काफ़ी हम इसको एंजॉय भी कर रहे हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो एक बार फिर हमारी राफ्ट दूसरी राफ्ट से जाके टकरा गई और ये यहाँ पर नॉर्मल है। बाकी अब हम चलते हैं आगे की ओर। यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं रह गया लक्ष्मण झूला, तो चलते हैं आगे। जय जय श्री राम, जय जय श्री राम। पाकिस्तान आवाज नीचे सीधा जय जय श्री राम, जय जय श्री राम। चलो फॉरवर्ड। तो दोस्तों सामने लक्ष्मण झूला में दिखाई दे रहा है और ये राफ्टिंग का लास्ट स्टॉप है। यहाँ हमें राफ्टिंग से अब उतरना होगा।
बाकी राफ्टिंग में काफ़ी इन्जॉय किया हमने। उतरने का तो मन नहीं कर रहा, लेकिन क्या करें, अब उतरना होगा क्योंकि ये लास्ट स्टॉप भी है। तो दोस्तों इस राफ्टिंग का जो एक्सपीरियंस है काफ़ी ज़बरदस्त रहा हमारा। बाकी इस वीडियो में बस इतना ही। अब मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। बाकी ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, क्योंकि एक आपके लाइक से मुझे और मेरे चैनल को काफ़ी मोटिवेशन मिलेगा। बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। मैं इसी तरीके से इन्फॉर्मेटिव और मज़ेदार वीडियो लाता रहता हूँ। फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय।